दुनिया के सबसे ब्यूटीफुल बर्ड्स में से नंबर 1 पर आता है बर्ड ऑफ पैराडाइज, जिसे उर्दू में जन्नत का परिंदा कहा जाता है। बर्ड ऑफ पैराडाइज की 42 मुख्तलिफ अकसाम हैं, बट कई अकसाम इसकी नपैद भी हो चुकी हैं। ये बर्ड ज्यादातर इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया के कुछ इलाकों में पाए जाते हैं। बदकिस्मती से जैसे जैसे जंगलात काटने का सिलसिला बढ़ रहा है, वैसे वैसे बर्ड ऑफ पैराडाइज नपैद होते जा रहे हैं। इनमें नर परिंदा मादा को इम्प्रेस करने के लिए खूबसूरत अंदाज में डांस करते हैं और अपने परों को इस अंदाज में फैलाते हैं जैसे कोई आर्टिस्ट शो कर रहा हो। बट रियलिटी ये है कि दुनिया का सबसे खूबसूरत बर्ड अब हमारी हिफाजत का मोहताज है। आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस में दिलचस्पी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।